And can we please have Aparna Ramchandani also on stage? Hello. There are two Shantanus. So we have writer Shantanu Srivastav coming up on stage. So for all of you to fit on the stage, get closer and for the photo. And can we please have Mr. Indraneel Chakravarti from Big Synergy to join us on stage. And Mr. Siddharth and Sandeep to please join us on stage. That's what he does on Instagram, right? All right, thank you so much, everyone. Okay, can I please request Ranvijay, Omkar Kapoor, Shani Gupta, Rajiv Siddharth, Madhurima, and Namita Das, Shantanu Gangne, and Namit Sharma to please stay back on stage? Yes? And can we? It's okay, we'll fit everyone one by one. All right, let's start with the question and answers. The media is going to ask you a few questions soon. I have a lot of questions for you guys. Ranvijay, first up, first question to you. Why did you choose Kaushiki? Oh, I'll actually simplify the answer. It was Namit and Shantu who came and met me. Unhone mere ko ek ghanta coffee ke saath Kaushiki ki puri jo story thi wo sunai. And before saying kuch ye wo, it was just so intriguing, the story, that I said yes, I loved my role. And knowing that VU was part of it, and I worked with Shantanu way before in other organizations, knowing that we were on the right platform, they believed in us, was the choice. उसके बाद जब मुझे कास्ट पता लगने लगी तो मैंने सोचा and I was really happy and I'm very I have to tell you guys that ये जो energy आप देख रहे हैं हम लोगों ने बहुत मेहनत की है और एक दूसरे के कई ऐसे सीन्स पे हम लोग नहीं होते थे जब शूट कर रहे होते थे आज हमने सबका काम एक साथ पूरे जो भी आप लोग आगे देखने वाले हैं 13 एपिसोड में उसका कुछ ना कुछ स्निपेट्स देखें and we're very excited very proud of each other's work and I have to say that we're lucky that you know Namit and Supan sir because sir. He's the director. Aaj bol rahe hain media samne hai
But it was an awesome work environment. And uski wajah se, I think, jo result hai aapke samne. So I chose Kaushiki because of the team and jo idea tha. Well, you lucked out either ways, right? So it's great. My next question to Shiny, I want to know that digital is really coming up, digital platform, and you have done films, you've been on the other side of it. What do you prefer? What would you choose? You know, as an actor, I don't think you have a preference because you do your job end of the day, if you like the script and the character and the team you're working with. I was, in fact, a little apprehensive of digital when it started out, and there was an explosion of the web. Yeah, but, you know, if only because that one wasn't also sure of the quality. And that's why I had done Inside Edge, because there was an Excel and Amazon. I'm not allowed to, sorry, talk about other people here. And then, but when I met Namit and he told me, he gave me a brief narration, I loved the concept and I loved what they were trying to do with this. And I hadn't seen anything on Vue, but then I looked up and it seemed like they were the right people doing, you know, trying to put out the right kind of information out there. And then Supern, I got to know, and you know, he's been a film director. He's outstanding as a creative mind. So I think the combination really, really worked. And I loved my part, actually, which was extremely intriguing and mysterious. And there was a lot to play with, you know, as a performer, as an actor. So there was a challenge and excitement there. Great. So my next question is open to all of you. Anyone can answer that. There's a lot of... Ready, I'm ready. I love... I'm gonna choose who answers. Come on. Well, so there's a lot. This story is about friendship and the dark side of it, which not too many people have seen in India. But there's a lot of speculation about friendships in Bollywood and the TV industry. Like, are they for real? Are they not? So, what are your comments on that? And you can see our stories. Omkar is the right person to ask. You can see our stories on Instagram. We are great friends. We really like each other. You know, okay, what they say about Instagram stories. No, in fact, I'll talk about the show. In fact, what excited me about the show and the idea behind, you know, usually we have seen stories of friends and they're bonding in a good, great manner. You know, this was the story out here with a, you know, about a bunch of twisted friends and their dark secrets. And that's what intrigued me. So that is what was different about it. And, you know, I think all of us in real life do have our own secrets. But this one is of another level. And that's what excited, I think. So, in, I mean, you're answering your question. Well, I think in Bollywood, I think we everyone all... Everyone hates each other. Everyone. I think there are very... you choose your friends wisely, I think. That's what you do, ultimately. All of us, we choose. Very well said. Some wisdom there. All right, Namit. About you, you've done a lot of comic roles. And this is something different that you're doing. Not actually, I'm quite funny here as well. Yeah. The dark side. Yeah. So this is the first time you're doing something which is a little more not comical. What do you have to say about that? It's a more intense role. It was for sure. Very tough for me, first of all. And I have to say that because I wasn't convinced by this character at all. And it wasn't real for me. But I have a director called Supern Verma. Who is, मतलब हम लोग only you तेरे लिए अलग से आते थे नहीं नहीं obviously मैं हम लोग अभी backstage भी जब बैठे हुए थे तो मैं यही कह रहा था कि यार मुझे इस इंसान के दिमाग के अंदर घुसना है because इनके अंदर जितनी energy है वो बस वो set पे खड़े रह के वो सब में जो है ना energy चली जाती है तो I've actually played Supern in Kaushiki that's it's as simple as बहुत सारे families से messages आने वाले हैं आपको कि असली में तुम ये हो। अब I'm just gonna add some stuff. So my dark side is Supern Verma, yeah. All right. If you see the characters, some of us have acted before. Some of us, I want to just say best luck to Rajiv. No, really, I have to say when you're dubbing or when you see a bit of it, you see all your co-actors act in different scenes. You have some common scenes with them. I can't call you Cherry or Nikki, which is her name. But I have to just say that everybody's role
well done is etched out beautifully. It's not just, you can't say, isme hero kaun hai, kaun negative hai, kaun positive hai. Har kisi ke role mein acting ka bahut scope hai, and we had the right kind of, the kind of guidance we were getting. It was not ki tumhe aisa hi karna hai, tumhe, how will you play this? So for us as actors, there was a lot of times and we were like, yaar, aisa aadmi agar koi hoga to uske dimaag mein kya chal raha hoga? Little bit of tips and guidance, and all of us got this opportunity to just explore our acting sides and our dark sides, even if we didn't have them. So, wo isme aisa koi bhi character nahi hai jisko aap padke. When I was reading, I was like, yaar, isme to DK ka character hi bada acha hai, Maggie bhi bahut sahi hai. Kya main Kaushki play kar sakta hu? Because every role was great. So that's one thing that I want to just say kudos to you guys. It was very well balanced, and yeah, so good. You auditioned for Kaushiki also. I auditioned for Kaushiki, but then they said, tum DK kar lo. I wanted to play Ranvijay's character. Yeah, actually, Namit had not read the script before he started shooting. He shot 2 days without any idea of what he was doing. He just kept looking at Supan and he was saying, theek hai aisa, ha, tu kootte rahe, koi baat nahi, tu achha kar raha hai. Because just, which is when Supan, you know, soul entered his body. But then he read the script on a 4-day break and came back and said, ye sab to theek hai, but Ranvijay ka character main kar sakta ho kya, because you know, I know you cast him, but Sumer is the, you know, is the thing. I said, that's yeah, what but I said, too late. Yaar, game to tabhi badalta hai yaar, jab Ranvijay aata hai, tum mujhe wo role de do. I'm fine with it, yeah. All right, now my question to two lovely ladies over here. What was it like working with everybody? Did you get to see anyone's real dark side on the set? To be frank, promotions, yeah. 5 days together, think about it, yeah. Answer, yeah. Well, I'll have to say this, right from day one. Okay. Am I loud enough? Yes. So right from day one, from the reading, we in fact got along like a house on fire, all of us. And we were very comfortable, and this ball of energy, bundle of energy right here kept us together. So overall, the experience was fabulous. Dark side, I think I'm sure all of us have our own dark sides. But yeah, please do watch Nikki's bad side. She's quite a badass. So yeah. I am really fortunate enough to work with great cast and amazing director. No, I had great fun, and I was really comfortable with everyone. I think from day one, we all were really comfortable with each other. So yeah. And I think... All of us are amazing. None is the first answer. No, no, I meant all of us are amazing. I can't really choose anyone. Really, everyone was so amazing and made. Yeah, really, we all were like making each other so comfortable. Thanks. And really, that's not happening for sure. All right, thank you so much. And now we open questions to the media, and they can go ahead and ask their questions. Check. I have a couple of questions from to the VU team. Can I ask them a couple of questions? It's launching tomorrow on the 27th. Important information for everybody. How many episodes are going to be out tomorrow? And then how are we going to go further? That's Shantanu, by the way. Round of applause. Woo! Please take the center. Take center stage, sir. So we start with 4 episodes tomorrow. That's the kind of traction users need in terms of content. And then we go on a weekly basis. On every Friday, right? So that's how we are going to release the content. And there are 13 episodes to be seen. So that's information we definitely need to pass on to the consumers, because they expect Kaushiki to release week after week, week after week. So the kind of episodes which are available on the first day is very important. Thank you. Also, because lots of people that we're looking out, because we, if you see, it's a very young, youth-based cast, show, everything. You can just download the app and watch it for free. That's the beauty of this. That's हम लोगों ने मेहनत की है, बहुत सारा काम किया है, बहुत सारे efforts हैं, लेकिन देखने में आपको सिर्फ एक app download करना है, and you can just watch it. That's it. That's simple. In DK style. So quite thrilling. Yeah. Sorry. हाँ. आपका नाम क्या है? Zuhaib. I'm from Bollywood Boss. So absolutely fantastic, the trailer and the movie that we just got to see. So my first question is to Sayani. Absolutely power-packed performance after this Margarita with a straw. You're again back, you are stealing the show. So
So what made you to just come up with this? Sorry, what was the last part of your question? So what made you to just come up with this project? What was the first reaction when you were just approached? As I said, I fell in love with Namit. Namit Sharma right there, in the very good-looking producer in the black shirt. But no, he was, his energy actually got me. You know, he had this calm, composed aura about himself. And, no, one second. And he gave me a brief narration, and I really liked what I heard. And one, it was a character that actually challenged me as an actor. And as a performer, you're always looking to do something new, you know, that you haven't done in the past. And Kaushiki had so many twists, and the whole story actually kept going from one thing to the other, and I couldn't guess what was coming next. And that really got me. And then later I got to know that Supern was directing it, and I read the script. Once I read the material, there was no thinking, you know, I was sure that it's something I really, really wanted to do. And then I got to know about the cast, and I met them. I actually didn't know most of them from before. And it felt like friends who knew each other for a long time and got together, you know. There was no breaking the ice, nothing. We were joking, pulling each other's legs in, like, within 2-3 minutes of meeting each other, you know, and really being mean to each other, which is, I think, you know, you need to be comfortable. Ranvijay, we were all very scared of because we'd only seen him. Who was, you know, one wasn't sure how to, you know, so I was like, Ranvijay, sir, you know, and all of that. But, you know, he's actually pretty okay. Like, he can be sweet. I have to say, now I have to say something. There are lots of things that you hear about acting and people who do a lot of homework and stuff like that. But a lot of people here, especially sitting on both my sides, very talented. On top of that, effortless. Kitna homework karke aaye hame nahi pata, lekin on the thing, nahi isse bahut homework karta hai, but effortless people, and that's why it was just fun. Actually, most of the work was done by you and the director and this thing. Jab hum log gaye, hamara kaam, it was chalked out for us ki ye karna hai aaj, aise karna hai, and then we just went with it. It was amazing. One thing I would like to add, you know, writers are, I think, the most important part of filmmaking, and unfortunately in our country we don't give them enough respect, and this is what and it is really the spine of what you're trying to create. It is the foundation, and you know, unfortunately they don't get paid enough. There is not enough paid ki to baat hi mat karo, yahan pe sab dukhi hai. So, you know, I would really like to congratulate Shantanu for writing a solid text. So, thank you, Shantanu. So, this one is for Ranvijay. We are watching you back to back in the role of the cop. Is it because of your homework you're so good with the role of the cops? I'm actually an... you're talking about Pukar, where I was an army officer. Similar. Role police, maybe I'm a cop. Oh. I think I like this justice. No, I like it also because I come from an army background. If I went to the army, I'd be the sixth generation. So it's, I feel very comfortable in a uniform or in a place of authority. And that's also because I've seen my grandfather, my dad, my chachas, all of them, you know, being like that. So as an actor, hamesha yehi bola jata hai ki apni life mein, you know, relate to somebody, some experiences, and then try to do that. So for me, these parts are a little more relatable. I love being a cop or an army officer. That's my thing. Sorry, I keep grabbing the mic, but I have to say, we had one day of crazy shoot, some 20 hours we shot, and there were 18 pages of mostly Ranvijay's dialogues, okay? And there were just pages and pages and pages of just really difficult lines. And this guy came, and I asked him in the morning, I was like, lines hai? He was like, haan, theek hai. So he came, and he looked at the lines, and I was like, yaar, bahut sare retakes hone wale. He gave a take without a cut, and he knew exactly what was there on the page. So he really has a photographic memory. It was unbelievable, this guy. He really is something else. So yeah, congrats That's on that. So sweet of you. Thank you. Next question. 1 minute, please. I need a break. Yeah, next question, please.
Hello. Hello. Aarti Saxena. ये वेब सीरीज में काम करना कितना मतलब इजी है फिल्म और टीवी के मतलब फिल्म और टीवी से? हाँ नमन, हर चीज बहुत मुश्किल होती है और वेब सीरीज टीवी भी मुश्किल होता है, फिल्म की मुश्किलात अलग होती है. वेब सीरीज़ का मैंने देखा है कि ये काफ़ी, जो मेरा ये एक्सपीरियंस रहा वो ये था कि काफ़ी यूनाइटेड एफर्ट सबका रहता है, कि जो राइटर कह रहा है, डायरेक्टर कुछ कह रहा है, एक्टर का भी अपना ऑब्वियसली, तो उसमें काफ़ी जो है ना समय जाता है और समय बहुत कम होता है आपके पास और आपको बहुत ज़्यादा शूट करना होता है. जैसा कि शाइनी ने जो एग्जाम्पल दिया कि वी हैड जस्ट अ फ्यू आवर्स टू शूट लाइक ऑलमोस्ट 28 पेजेस. सो उसमें आपको अपनी प्रिपरेशन जो है वो बहुत बहुत कड़क करके रखनी होती है. तो उसके हिसाब से सुपर्ण वर्मा जी की जो प्रिपरेशन थी वो बहुत ज़बरदस्त थी और बहुत ही कम दिनों में उन्होंने ये पूरा पैकेज डील हम सब लोगों के लिए रेडी किया. हाँ, सब टफ है लाइफ में मैम, सब टफ है, कुछ भी इजी नहीं है. एक्चुअली फिल्म की जो, जब हम एक्ट करते हैं फिल्म में और इसके लिए जब हमने एक्ट किया उसमें अंतर नहीं था. द टेकिंग, जो हमारे डीओपी हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोडक्शन, ऐसा नहीं है कि अगर वेब सीरीज है तो हम छोटे से घर में ही शूट करते हैं. अगर घर बड़ा है, लिखा है तो घर बड़ा है, सिंपल. आप इसी को एडिट करके एक फिल्म भी बना सकते हैं, राइट? इट इज शॉर्ट. तो एक्टिंग और डायरेक्टिंग में ऐसा नहीं होता, अच्छा अगर मैं आज वेब सीरीज ले जा रहा हूँ तो मैं इतना एक्ट करूंगा और अगर मैं फिल्म के लिए जा रहा हूँ, सेम, इट्स द सेम. लॉन्ग आवर्स, हार्ड आवर्स, लाइक ही सेड, सब कंटेंट जब भी हम किसी भी चीज़ के लिए शूट करें, चाहे वो एक मिनट का वीडियो, चाहे वो 10 घंटे का कंटेंट हो, मेहनत पर डे उतनी ही लगती है. हम जितने भी सीनियर हो जाए अपनी लाइफ में, जो बड़े से बड़े एक्टर हैं, अगर धूप में भागना है तो वो धूप में ही भागेंगे, चाहे वो आपकी कुछ भी उम्र हो जाए. इट्स ऑलवेज टफ बट इट्स फ्रूटफुल. All right, thank you so much, and thank you everybody. We are open to one-on-one questions now for the media, so if anybody wants to do special interviews, please go ahead and do that. Solo pictures? Yeah. Can we remove the chairs from behind? Sorry, just give it. अरे दो दो फ्रेम मारो, बस हो गया. एकदम सामने देखो मैडम, एकदम सामने. चलो थैंक यू. चलो थैंक यू मैडम जी, एक्सक्यूज मी मैम. एक्सक्यूज मी, ये सेंटर. एक्सक्यूज मी मैम, या ओके रन विजय. नेक्स्ट सारे 1200 जोड़ी. नाइस डन सर, थैंक यू सर. ओ यहां पे
चलो थैंक यू सर इधर है सेंटर एकदम सामने चलो थैंक यू एकदम सामने मानसी जी एकदम सामने मानसी जी एकदम सामने मानसी यहाँ पे लास्ट यहाँ पे सेंटर मानसी यहाँ पे अजय भाई तो है जो पॉपकॉर्न खाने में व्यस्त है तो चलो लेट्स ये जो स्टोरी है ये कुछ दोस्तों के बारे में और उनकी डार्क सीक्रेट्स के बारे में हमारी ज़िंदगी में आजकल इतनी कॉम्प्लिकेशन आ गई है करियर रिलेशनशिप्स को लेकर कि हर किसी कोई ना कोई सीक्रेट होती है डार्क सीक्रेट तो कौशिका का एक ऐसा कैरेक्टर है जो एक फ्रेंड सर्कल में एंटर करती हैं और अलग अलग तरीके से उनको उनके कुछ डार्क सीक्रेट्स पता लगने पड़ते हैं वो जो आपने देखे होंगे एंड फिर कुछ होता है और उसमें मेरी एंट्री होती है जहाँ पर आई एम सॉल्विंग द केस और जब मेरे को कैरेक्टर सुनाया गया था ये जो पहेली है पूरे सीरीज़ की वो जब मैं पढ़ रहा था ना तो मेरे लिए भी वो मैं बूझ रहा था उसको कि अरे यार ये ऐसा हो सकता है ये हो सकता है वो इतना इंटरेस्टिंग था कि मेरे को करना ही पड़ा आई हैड टू डू इट और जो टीम थी जैसे कि हमने आपसे पहले भी डिस्कस किया द डायरेक्टर प्रोड्यूसर एंड व्यू सारी टीम भी बहुत हाउ डू यू से इतनी सही तरीके से एक साथ आई दैट हमें ऐसा कभी लगा ही नहीं कि हम क्या एक छोटे पर्दे के लिए काम करें क्या डिजिटल के लिए काम करें क्या फिल्म के लिए काम करें उतना ही एफर्ट जितना एक फिल्म में लगता है एक ऐसा नहीं होता है कि घर से कोई निकलता है आज मैं डिजिटल के लिए शूट करने जा रहा हूँ तो मैं कम एक्टिंग करूँगा नो इट वॉज अमेजिंग द कास्ट वॉज अमेजिंग एफर्टलेस हम लोगों ने बहुत मजे भी किए आर कॉमराडरी जो आपको स्टेज पे दिखी है या आपको जो स्क्रीन पे दिखी है दैट्स एक्चुअली बिकॉज ऑल ऑफ अस गेट अलॉन्ग हम भी दोस्त हैं हमारे भी कुछ डार्क सीक्रेट्स हैं तो अभी यू नो दैट्स व्हाई एवरीबॉडी विल रिलेट टू इट कौशिकी का एक्चुअली काफ़ी कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर है बहुत सिंपल है नहीं और इसीलिए मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा था बहुत इंट्रीगिंग लगा था कि मज़ा आएगा कुछ करने को है टेक्स्ट वाज ऑलरेडी वेरी वेरी गुड तो उस पर बिल्डअप करने का स्कोप था और जैसे उन्होंने कहा कि जो टीम बनाती है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर राइटर जो प्लेटफॉर्म पे आ रही है वो सब इम्पॉर्टेंट होता है सो दिस वाज एक्चुअली अ रियली एफिशिएंट टीम कमिंग टुगेदर एंड ट्राइंग टू मेक अ सॉलिड स्क्रिप्ट इनटू समथिंग इवन बेटर यू नो तो मेरे लिए तो बहुत विन विन सिचुएशन था टू प्ले द title part and then obviously when I got to know about all the other actors because it's an ensemble kyunki akele to acting kar nahi pate ho aap deewar ke sath karna padta hai kabhi kabhi par bahut acha hota hai jab aapko acche co-actors milte hain jo kaam karne ka unme utna hi utfulta ya phir excitement wo utna hi hard working giving co-actors milte hain jaise ki ye aap jaise dekh rahe hain ki bahut dena padta hai to नहीं बहुत मज़ा आया यार और सुपर्ण का जो एक एनर्जी है ना वो लाइफ में एज अ डायरेक्टर इट्स अनथिंकेबल आप अगर वो देखेंगे नहीं वो बिलीव नहीं करेंगे और वो एक्चुअली सब में ट्रांसलेट होता है और वो हमने जो बनाया वो उसमें भी ट्रांसलेट हुआ एंड व्हाट ही इज सेइंग यू नो
real friendships actually show on screen and what you feel for people in real life actually aap kitna bhi acting kar lo wo kahin na kahin dikh jayega and I think the friendships that come across you see that real bond you see these set of people actually get along you know to wo bahut hi kamal ka tha ab dekhte hain aap logo ko kaisa lagta hai pura dekh ke okay ranveer sir ke samne kaam karne ka experience kaisa अरे यार अभी कैसे इनके सामने कैमरा के सामने बोलूँ ये बहुत ही बदतर था भाई क्या करे नहीं यार मतलब ये ना ऑब्वियसली मैं तो इनको बहुत सालों से देखती आ रही हूँ टीवी पे जब रोडीज देखा था मैंने एंड इन ऑन टीवी पीपल आर डिफरेंट यू थिंक बट ही इज एक्चुअली इरिस्पेक्टिव ऑफ द काइंड ऑफ पॉपुलैरिटी ही हैज़ और ही इज़ रियली लाइक बीन अ यूथ आइकॉन फॉर 10 ईयर्स नाउ For a decade, you know, he's really old. He like colors his hair and all, but but he's so amazing. Like he's just happiness. He's a happy soul, और वो बहुत ही giving है, बहुत सरल इंसान है. ये actually में बच्चा है. तो वो बहुत हाँ और वो बहुत it's very warm. You know, he creates a warm, happy, positive atmosphere around him, which is lovely. You know, to have a co-actor like that. तो मुझे बड़ा ही मजा आया मुझे एक्चुअली आई विश आई हैड मोर सीन्स विद हिम डोंट टेल देम हमारे बहुत सीन्स हैं नो बहुत सीन्स हैं पर मुझे और लगता और होने चाहिए थे तो फिर से हम साथ में काम करेंगे इंशाल्लाह और बहुत पूरा पूरा सीन सब सीन एक साथ करेंगे 100% ओके सर हमने आपको देखा है हमेशा आर्मी का कैरेक्टर प्ले करते हुए पुलिस का कैरेक्टर प्ले करते हुए क्या रीजन आई थिंक कहीं ना कहीं जब कोई स्क्रिप्ट लिख रहा होता है या उनको कास्टिंग कर इट्स द राइट आई थिंक कास्टिंग जो अपना काम कर रहे हैं उनके दिमाग में भी मेरा नाम आया होगा एंड फॉर मी ना आई रिलेट टू द यूनिफॉर्म अ लॉट मैंने अपने बचपन से लेकर बिफोर आई एंटर्ड दिस करियर आई हैव ओनली बीन इन्फ्लुएंस्ड बाय आर्मी ऑफिसर्स और पीपल इन अ यूनिफॉर्म तो आई लाइक टू डू इट बिकॉज आई कैन ऑल्सो रिलेट टू इट और आई लाइक दैट टू प्ले समबडी विद अथॉरिटी एंड इसमें क्या है कि इवन माई कैरेक्टर ना इज नॉट की इंसाफ तराजू It's also like he's also a young guy. Pehla aisa koi case aaya tagda, lots of things are at stake. Aur in doston ke beech mein, ye jo aapas mein khel rahe hain, usme usko suljhana is a very interesting journey for my character also. Aur main actually ye bolna chahta hu ki Kaushiki ek hamara jo aaj ka jo youth hai, aur India mein world ka sabse bada youth hai. 700 million people are under the age of 35. जब वो ये देखेंगे वो रिलेट करेंगे ऊपर से ऑल यू हैव टू डू इज जस्ट डाउनलोड द व्यू क्लिप ऐप और फ्री है हम ये भी नहीं चाहते कि हम जो लोग हमारे फैंस हैं जो यंग लोग हैं उनको बोलेंगे यार आप सब्सक्राइब करो पैसे कुछ नहीं वी जस्ट वांट देम टू एंजॉय दिस जर्नी जो हमने हमने जी है थ्रू दीज कैरेक्टर्स वो हम चाहते हैं कि लोग भी उससे रिलेट करें बिकॉज एवरी कैरेक्टर इज डिफरेंट मुझे पता है 100% कि कहीं ना कहीं लोग बोलेंगे कि आई रिलेट टू कौशिकी आई रिलेट टू सुमेर आई रिलेट टू डीके मैं भी डीके जैसा हूँ बट इतना है क्या नहीं दैट्स द ब्यूटी जब आप कनेक्ट हो जाते हैं किसी कैरेक्टर से देन यू सी द होल सीरीज एंड देन यू वांट मोर एंड द बेस्ट पार्ट इज कि जितने कैरेक्टर्स हैं उनके सबके अलग ग्राफ है उनका सबका अलग कैरेक्टर का एक जर्नी है ऐसा नहीं है कि ये हीरो है ये हीरोइन है कुछ नहीं है एवरी कैरेक्टर गेट्स इट्स हिज और हर ड्यू थ्रू द कोर्स ऑफ द सीरीज एंड व्हिच इज व्हाट्स ब्यूटीफुल इन द राइटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू एक्ट देयर इज सो मच स्कोप फॉर एवरीबॉडी एंड आई हैव टू से अबाउट यू बिकॉज ये इनका बैकग्राउंड एक्टिंग सीरियस एक्टिंग का है शी इज डन नो दैट्स व्हाट यू हियर अबाउट पीपल और आप अच्छी जो फिल्में जिस प्रकार की फिल्में इन्होंने की हैं मुझे लगा जब सेट पे आएंगी तो शी विल हैव दैट बैगेज ऑफ मै actor who and it's not that and that's why she's doing so well why is it, talent sab mein hota hai 19-20 ka ho sakta hai kisi mein kam kisi mein zyada lekin attitude hota hai wo bahut zaruri hai and she comes in with the right attitude easy going don't mistake me for preparation is 100% par usko preparation ko aisa dikhana nahi hai karna aaram se masti mein cut hua to ye nahi ki let me be in my zone nahi और वो वॉर्म्थ जो हमारे पूरे ग्रुप में क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइट शेड्यूल पे थे इट वाज नीडेड अगर कोई किसी को थोड़ा सा भी अनकंफर्टेबल होता तो ये सीरीज इस हिसाब से नहीं बन सकती थी हमारे पास फिर कहीं ना कहीं मार्केटिंग बजट में कहीं कुछ कमी रह जाती कुछ भी हो जाता सो वी हैड टू बी अ टीम एंड थैंकफुली बिकॉज ऑफ आवर एटीट्यूड्स एडिंग टू दिस हमने 13 एपिसोड की शूटिंग 20 दिन में ख़त्म की है विच इज़ एक्चुअली अनहर्ड ऑफ मतलब ये नहीं होता है इस लेवल पे इस रेट में काम मैंने बहुत इंडिपेंडेंट फिल्में भी की है पर
ये कुछ ज़्यादा ही हो गया था. But never, not even for 5 minutes on set, I felt that stress because everybody was doing their work 100%, but really chilled out and having fun. So that is actually comes from top, which is Supan and Namit, which they maintain that, you know, easygoing, you know, just Namit happy. Namit the producer and Supan the director, yeah. But even Namit the actor, Namit Das, effortless. And मैं बोल रहा हूँ कुछ नए actors जिनका काम मैंने कभी देखा नहीं था, या शायद उनका first या second series या काम. They were also fabulous, yeah. And अंदर वाली आग, eager to do it. अच्छा ये scene है इसमें मैं ये भी कर सकता हूँ, ये भी कर सकती हूँ, and that's amazing. Okay, शायद जैसे कि मैंने देखा काफी मतलब shades हैं आपके character के में, positive में. तो क्या-क्या कितना challenging था उस character को लेकर? क्या-क्या तैयारियाँ और करी आपने? यार तैयारियों के बारे में बात करोगे तो बहुत boring हो जाती है. मुझे लगता है मेरे मतलब नसीर जी ने हमें पढ़ाया था फिल्म स्कूल में, तो उन्होंने एक ही बात कही थी, लर्न योर लाइंस टिल यू बम्प इन द फर्नीचर. दैट्स माय मंत्रा. यू गॉट टू नो योर टेक्स्ट इनसाइड आउट. यू नीड टू लर्न एवरीथिंग दैट इज हैपनिंग इन योर स्क्रिप्ट. इफ इट्स अ गुड स्क्रिप्ट, यू गेट टू नो एवरीथिंग दैट यू नीड टू नो, यू नो, अबाउट योर कैरेक्टर, अबाउट द सीन्स, अबाउट एवरी अदर कैरेक्टर. एंड आई थिंक प्रीटी मच दैट. And I think you see, I mean, yeah, it's pointless to talk Actually, about the process because मेरे को ऐसा मैं सीखा नहीं उनसे, but what when I read a scene, I don't just read for myself. मेरे को सबका याद हो जाता है, मेरे को सबके lines याद हो जाते हैं. और उसके बाद कोई अगर कुछ advice देता है ना, तो you can take it because you already know the line. Yeah, so and you listen. ये जो भी कोई young बच्चा है जो आज act करने की कोशिश कर रहे हैं, please learn. If you know your lines, then you can go and do different things. And then you're not thinking about what's your next line. So you're actually listening to your co-actors, and that is really the foundation of acting. So yeah, I mean that's about it. Okay, sir. जैसे कि आपने कहा कि मतलब लोग character से relate करेंगे खुद को इस तरीके से, तो film के अंदर ये web series के अंदर कोई एक message भी है जो आपको मिलेगा? है. Of course, एक message है. आज की date में youth कई लोग shortcuts लेना चाहते हैं. कई लोगों के अंदर कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं, कई लोग गुमराह हो जाते हैं, कई लोग दूसरों पर बहुत जल्दी भरोसा करते हैं. ये बहुत सारे छोटे छोटे प्रॉब्लम्स हैं जो हम सबकी लाइफ में, हमने भी इस डिग्री पे नहीं किया होगा क्योंकि ये एक कंटेंट पीस है, आप इसको देखकर एंजॉय करेंगे. बट कहीं ना कहीं आप बोलेंगे हाँ यार, मुझे लगता है मैं ऐसा हूँ, मुझे लगता है कि शायद इस चीज़ की वजह से मैं इनसिक्योर हूँ, मुझे भी इस कैरेक्टर की तरह ऐसा शॉर्टकट. सो ये प्रॉब्लम जैसे एलियन नहीं है, ये हमारी सोसाइटी से, हमारे यूथ से निकाल कर उसको किया. एंड हर स्टोरी, छः के छः जितने भी कैरेक्टर्स, हर कैरेक्टर के साथ मैसेज है, ये सही है, ये गलत है, सच सच की जीत, मतलब जो बेसिक है ना हमारे, हमारी जो नींव है, वो ही मैसेज है. आई थिंक यू नो वी आर ऑल हंग्री फॉर गुड कॉन्टेंट, और एक ऐसा शो जो आप रिलेट कर पाओ, और एक ऐसा शो जो एंटरटेनिंग भी हो, बट इट्स नॉट एब्सोल्युटली पॉपकॉर्नी. यू नो यू कैन डेफिनेटली सिट, यू नो, सिट विद योर पॉपकॉर्न एंड वॉच इट, बट यू रिटेन समथिंग आफ्टर यू हैव सीन इट. यू नो इट मेक्स यू थिंक, इट ऑल्सो स्टेज विद यू. आप जब देख के रात को सोते हैं, आपका आपके दिमाग में एक विजुअल या एक चीज़ या उस कहानी का एक पार्ट आपके साथ में आपके जहन में आ जाता है, और वो ऐसा वाला कंटेंट है. एंड आई थिंक देयर इज़ अ लॉट ऑफ रियली गुड फिल्म मेकिंग दैट्स गॉन इन. दिस इज, आई मीन, आई होप द परफॉर्मेंसेज पीपल विल लाइक, बिकॉज देर आर सम रियली गुड एक्टर्स, ओल्ड एंड न्यू, हु आर पार्ट ऑफ दिस. देर आर सम ग्रेट राइटिंग, ग्रेट डायरेक्शन, ग्रेट प्रोड्यूसिंग दैट्स गॉन इन. सो इट्स अ रियली पावर पैक्ड शो, आई फील, एंड आई एम नॉट जस्ट सेलिंग इट, आई रियली बिलीव इन द मटीरियल दैट वी हैव क्रिएटेड. सो आई फील यू गाइज विल हैव फन, एंड जस्ट गिव इट अ ट्राई टुमारो. जस्ट 4 episodes, वॉच द 4 episodes एंड सी व्हाट यू थिंक. जैसे कि ये काफ़ी फील्स ब्रो, वो व्यू का टैगलाइन है. इट्स फ्री टू वॉच. पहले 4 episodes इसीलिए एक साथ डाले हैं बिकॉज आई थिंक लोगों को इसकी स्टोरी में इंटरेस्ट हो जाएगा, दे विल गेट हुक्ड एंड देन दे विल वेट फॉर द नेक्स्ट एपिसोड्स. एंड आई जस्ट वांट टू से दैट यू नो वॉच इट, लाइक शी सेड, गिव इट अ शॉट. इफ़ यू लाइक इट, लेट अस नो, बिकॉज आज वो जनरेशन आ गई कि अगर हमारा कोई काम सही या गलत होता है, हमें उसी टाइम पता लग जाता है कि सर ये सही था, ये गलत था, इसमें ये करना चाहिए, उसमें करना चाहिए. एंड दैट्स ग्रेट बिकॉज देन वी कैन इम्प्रूव अपॉन आवर सेल्व्स एंड जस्ट एंजॉय इट. एंड दैट्स इट मैन, बी सेफ. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू. आई एम गुड. या ओके, व्हाट शुड आई स्टार्ट विद? या आई विल स्टार्ट विद. एंड देयर डू हैव टू लुक एट यू, व्हाट यू
Not at you at all. मेरे किरदार के बारे में तो यही कहूँगी कि वो अदिति जो है, अदिति गोस्वामी, वो काफ़ी एम्बिशियस है, मनी माइंडेड है और उसको अपना एक बिजनेस सेटअप करना है तो उसके लिए पैसे चाहिए. तो शी इज़ वेरी मनी माइंडेड, एट द सेम टाइम वेरी स्मार्ट, एम्बिशियस, क्लासी, तो ये है. और फिर दूसरी तरफ से वो किसी को प्यार करती हैं, तो जिस वे में वो बाहर आएगा वो तो आप शो देख के बताएंगे. नहीं, एक्चुअली नहीं, बिल्कुल नहीं था, बिकॉज सब आपस में इतने कंफर्टेबल हो गए थे पहले से ही, जब हमारे वर्कशॉप थे और सब इतने कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में सब हो गए थे कि कुछ ऐसा लगा नहीं कि कुछ यू नो कुछ अनकंफर्टेबल एनवायरनमेंट है, और काफ़ी ईजी वे में सब कुछ हो गया था. जी जी, आई थिंक सब एक्चुअली हमारी सबके साथ ही काफ़ी मज़ा आया. सबके अलग अलग किरदार थे तो उस हिसाब से जब भी रणविजय जी आते थे तो अलग एनर्जी लेकर आते थे. ही इज़ टू फनी, फन लविंग, और बहुत ही मतलब ऐसा लगता ही नहीं था कि वी आर एक्टिंग या कुछ कर रहे हैं. यू नो इट इज एवरीथिंग वाज सो इजी एंड नॉर्मल, पता ही नहीं चला कि हम उनके साथ एक्टिंग कर रहे थे. सो ही हैज़ गॉट सच अ ग्रेट वाइब्स, और इतने फन लविंग है वो मतलब बीच में शॉट की मजाक करने लगते थे कि मतलब कुछ इतना ईजी और अमेजिंग था कि बस बहुत ही मज़ा आया. शूटिंग एक्सपीरियंस इन ऑल बहुत ही जल्दी पूरा वेब सीरीज शूट हुआ, तो इन ऑल इट वॉज अमेजिंग बिकॉज हम पहले से ही सबके साथ काफ़ी कंफर्टेबल थे, तो कुछ सीन्स इतने फास्ट जा रहे थे और मतलब इतने जल्दी में हमने सब शूट किया कि इतना मज़ा आया कि हम एक फैमिली की तरह बन गए, कि लिटरली आफ्टर द शूट ऑल्सो कि हम सबके साथ टच में हैं, एंड इट्स ग्रेट. जी जी जी, तो क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपके लिए? एक्सपेक्टेशन तो बहुत कुछ है, एंड आई एम रियली आई एम श्योर दैट ऑडियंस इज गोना लव इट बिकॉज इट्स डिफरेंट. हमने जैसे हर किरदार, हर स्टोरी में देखा है कि अच्छे फ्रेंड्स जो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, मतलब अब इसमें कुछ अलग देखने को मिलेगा, एक डार्क साइड देखने को मिलेगा दोस्तों का, और तो या इट्स गोइंग टू बी डिफरेंट एंड फन. जी जी, सॉरी, लास्ट यही कहना चाहूँगी कि आप सबको ये शो देखना चाहिए बिकॉज इट्स अमेजिंग एंड इट्स डिफरेंट, एंड दैट्स इट. या थैंक यू सो मच. थैंक यू. वेल, आई थिंक बहुत ही इंटरेस्टिंग शो है. हमने अब तक बहुत सारी ऐसी कहानियाँ देखी हैं जैसे यू नो अबाउट द गुड साइड ऑफ फ्रेंडशिप, द हैप्पी साइड ऑफ फ्रेंडशिप, द यू नो द फन साइड ऑफ फ्रेंडशिप. वी हैव दैट ऑल्सो हियर इन द फर्स्ट फ्यू एपिसोड्स, और उसके बाद धीरे धीरे कहानी टर्न लेना शुरू करती है, धीरे धीरे हम सबकी सीक्रेट्स बाहर आने लगते हैं. तो इट्स गॉट अ डार्क साइड टू इट, और वो एक अलग पहलू है इस कहानी का. तो इट्स वाज अ इंटरेस्टिंग थिंग टू डू दिस शो. ओके, लास्ट टाइम हमने देखा कि अलग से ये किरदार था प्यार के बच्चों में, जी, और इस बार हम जो देख रहे हैं मतलब वो अलग ही है, तो कितना मुश्किल था आपके लिए और चैलेंजिंग था वो आपके लिए? आई थिंक मुश्किल और आसान कुछ नहीं होता. आई थिंक इट्स अप टू यू. आई थिंक अगर आपको नेचुरली फिल्म या वेब शो की या वेब सीरीज की स्क्रिप्ट एक्साइट करती है, एज एन एक्टर जैसे मुझे एक्साइट करी, तो मुझे मेरे लिए आसान हो जाता है काम बिकॉज मैं इनहेरेंटली दिल से काम कर रहा होता हूँ, तो मज़ा आता है. सो इस शो के लिए भी बहुत कोई ऐसी प्रेपरेशन नहीं थी मेरे उसके लिए, बट मज़ा आया अब करने में. इट वॉज ग्रेट फन, यू नो, बंच ऑफ फ्रेंड्स डूइंग इट ऑल टुगेदर. वेल, मैं ये नहीं कहना चाहता कि मैं बहुत चूजी हो रहा था, बट आई थिंक आई वॉज जस्ट वेटिंग द राइट फ्यू थिंग्स टू कम माई वे. मेरी बस शुरुआत हुई है, तो आई थिंक जैसे जैसे अच्छा काम मेरे पास आता जाएगा मैं करता जाऊँगा. जी, आई थिंक अभी हम इसके बात ख़त्म करने के बाद सब साथ में बाहर कॉफ़ी और यू नो कुछ खाने पीने जाएंगे. सो हम एक्चुअली वी गॉट अलॉन्ग रियली वेल ऑल ऑफ अस, सो हम सब एक्चुअली दोस्त हैं. कल भी हमारी स्क्रीनिंग है सबके साथ में, सो इट वॉज अ गुड थिंग टू डू.
बहुत मज़ा आया। एक हमारे पास नमित था जो गाने गाता था, एक हमारे पास सुपर्ण वर्मा हमारे डायरेक्टर साहब थे जो उनकी मैड एनर्जी से हमें एनर्जेटिक पूरे थ्रू आउट रखते थे। रणविजय यूज़ टू बी लाफिंग एंड मेकिंग अस लाफ ऑल द टाइम, तो वो हंसाते बहुत थे, तो मस्ती कर रहे थे हम थ्रू आउट द शूट। ऐसा पता ही नहीं चला कि ऐसा लग रहा था हम काम कर रहे हैं, तो एक्चुअली बहुत मज़ा आ रहा था हमें शूट। वेल एक फिल्म मैं शूट कर रहा हूँ द मिडल ऑफ इट, सो अभी जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आती आई कैन रियली स्पीक मच अबाउट इट, बट देर आर अ फ्यू मोर इंटरेस्टिंग थिंग्स दैट आई एम डूइंग, और धीरे धीरे वो मैं आप सबको बताने लगूंगा। फैन से आई थिंक थैंक यू फॉर ऑल द लव यार, अभी तक देते आए हो, इतना प्यार देते आए हो, आगे भी आप देते रहना, वो बहुत मैटर करता है हमारे जैसे लोगों के लिए, तो आप प्लीज़ अपना प्यार देते रहो। आई होप यू गाइज लाइक द शो। 27th April इज व्हाट व्हेन इट रिलीजेस, तो आप लोग देखना ज़रूर और देख के बताना अपने कमेंट्स लाइक्स में कि कैसा लगा आपको शो। थैंक यू सो मच। पहले तो आप सब लोगों को बता दें कि मानसी नहीं है नाम, मानसी है। थैंक यू। इट्स अ कॉमन मिस्टेक, अलग अलग मीनिंग्स हैं। दिस इज़ अ रियली एक्साइटिंग शो। हालांकि मेरी दो वेब सीरीज़ हैं ऑनलाइन अभी, यू नो कि ये आदत पड़ जाती है कि सिर्फ आप अपना एपिसोड या अपना सीन दिखते हैं, बाकी सब फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं। बट जब ये ट्रेलर मैंने पहले देखा था, आई सेड दिस इज़ अ शो वर्थ वॉचिंग। ऑफकोर्स ये बहुत खुशी की बात है कि सुपर्ण के साथ वापस मौका मिला काम करने का। पहली बार ही उनके लिए गाना किया था एसिड फैक्ट्री फिल्म में, जो दिया मिर्जा की फिल्म थी, एंड पूरा आइटम नंबर किया था उनके साथ, जिसे गाया था, कंपोज किया था। तो यहाँ पे बिल्कुल एक यू नो अलग वर्किंग रिलेशनशिप है उनके साथ, एंड इज़ अ फैब्यूलस डायरेक्टर। मेरा रोल छोटा है, 3-4 सीन्स है, बट महत्वपूर्ण है बहुत, एंड बहुत एक्साइटिंग है। मुझे बहुत मज़ा आया, चीज़ें तोड़ी हैं सेट पे, क्या क्या किया है, तो आई एम होपिंग इट विल टर्न आउट वेल। जब मैंने हाँ कहा था शो के लिए, मुझे कुछ पता नहीं था कौन एक्टर था, शॉइनी थी, सेट पे आके सबको मिली थी, मैंने कहा ओ माय गॉड यू, ओ माय गॉड यू। ये जब बिग सिनेजी ने रोल दिया था मुझे, और जब ऑडिशन हुआ था, इनफैक्ट जो करती भी ऑडिशन से, मैं बहुत कम यू नो ऑडिशन करती हूँ, मुकेश छाबरा जी के ऑफिस से ये कॉल आया था। एंड वहाँ पे जब आप ऑडिशन करते हैं ना, स्क्रिप्ट अच्छी है बुरी है जो भी है, इतना स्ट्रॉन्ग तगड़ा ऑडिशन करने का मौका मिलता है, दैट आई यू नो आई फेल इन लव विद द रोल। एक्चुअली उनके ज़रिए ये शुरू हुआ पूरा सिलसिला, फिर सुपर्ण को पता चला कि मैं हूँ, फिर पूरा रोल लॉक हुआ कि आप ही प्ले करेंगे यामिनी का रोल, एंड इट्स वेरी एक्साइटिंग। आई मीन अ कम्प्लीटली न्यू अवतार, जो भी देखा इससे पहले इससे बिल्कुल अलग है। यू नो मुझे चैलेंज क्या लगता है, स्टेज पे जब हम सिंग करते हैं, परफॉर्म करते हैं, वो सेकंड टेक का मौका नहीं मिलता। जो जितनी भी एनर्जी रहती है, या एक्टिंग भी करते हैं अगर थिएटर में, वो उस पहले टेक में देनी होती है। यहाँ पे क्योंकि आप एक छोटे पर्दे पर या बड़े पर्दे पर हैं, डायरेक्टर का क्या व्यू है, सिनेमाटोग्राफर का क्या व्यू है, को एक्टर का क्या व्यू है, वो सब यू नो उस सब के मायने लेते लेते मुझे लगता है थोड़ी कभी कभी रोल की अहमियत यू नो एस्केप हो जाती है। बट आई हैव ट्राइड माई बेस्ट। मैं जब खुद को देखते हो पर्दे पर, इतने सारे यू नो नुक्स निकालते हो आप हर चीज़ से, ये आवाज़ ठीक नहीं है, ये डबिंग ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, बट आई एम होपिंग कि एक बार पूरा एपिसोड देखा जाए, तो आई एम होपिंग दैट आई हैव डन अ गुड जॉब। थैंक यू सो मच। थैंक यू। वेल ये मतलब जब मैंने इसकी स्क्रिप्ट पढ़ी, और जब मैंने क्या कहते हैं लोगों के साथ इंटरेक्ट किया, हमारे जो कास्ट मेंबर्स हैं, क्रू मेंबर्स के साथ, तो मुझे अच्छा लगा, बिकॉज ऐसी स्टोरी वेब स्पेस से बहुत कम बनी है, जबकि वेब स्पेस गिव्स यू द फ्रीडम टू एक्सप्लोर अ लॉट ऑफ स्टोरीज, और तो मुझे अच्छा लगा कि हम एक नई स्टोरी के साथ आ रहे हैं, और एक ऐसी स्टोरी जहाँ पर आपको अपने सब फ्रेंड्स के जो डार्क साइड्स हैं वो पता चलता है, बिकॉज जनरली आपने स्टोरीज देखी होंगी जब सब कोई ही हा हा करके सब खुशी से सबसे बात कर रहे होते हैं, पर इसमें वो भी है, एंड इवेंचुअली यू रियलाइज़ कि हर आदमी का एक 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 डार्क साइड है। तो आई थिंक होप इसके बाद जब आप अपने दोस्तों से इंटरेक्ट करोगे, तो आपको लगेगा कि भाई मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो गई इसको देखने के बाद, कि सबकी
आपको सबके डार्क साइड्स और सबके जो साइड्स वो आपको दिखाते नहीं वो आपको देखने को मिलेंगे। बहुत बढ़िया लगा, बहुत बढ़िया लगा बिकॉज और चूँकि हमारा शेड्यूल बहुत टाइट था, बहुत टाइट शेड्यूल था हमारा, तो एक अच्छी एनर्जी की वजह से हम भी मतलब कि हमको हम बड़ी आसानी से कर पाए फिनिश और अच्छा और प्रोडक्ट भी अच्छा बना। सो एनर्जी अच्छी थी सबकी और सबके साथ मज़ा आया। एक्सपेक्टेशन यही है कि भाई सबको पसंद आए स्टोरी और कैरेक्टर सब कुछ। सो यस, एक वेब स्पेस पे आने वाला है पर उसके बारे में अभी बात नहीं कर सकते, और एक एक फिल्म भी है पर फिर लाइक यू सेड आई मीन लाइक यू कांट टॉक अबाउट इट राइट नाउ। यस, थैंक यू सो मच, थैंक यू, ऑल द बेस्ट। ओके, जैसे कि मैं देखा कि मतलब एक अलग तरीके का किरदार है इसमें और अभी तक हमने आपको देखा है वो भी एक अलग तरीके के किरदार में है, सो इसके बारे में थोड़ा बताइए। ये डीके के कैरेक्टर के बारे में, डीके के कैरेक्टर के बारे में ये कहना चाहूँगा, उसका नाम है दिनेश खैतान और एस्पायरिंग स्टैंड अप कॉमिक है और एक बहुत ही डार्क ट्विस्ट है इसके पास्ट का जो इसको कनेक्ट करता है इसके सारे फ्रेंड्स के साथ। वो जो डार्क ट्विस्ट है वो मैं अभी कहना नहीं चाहूँगा, वो आप ऑब्वियसली जब आप व्यू पे देखेंगे ये तो आपको पता चलेगा। ओके, काफ़ी सस्पेंस कैरेक्टर है आपका, काफ़ी जी लेयर्स हैं उसके ऊपर, तो मुश्किल था कितना डिफिकल्ट था आपके लिए? नहीं, चैलेंज तो था और इसीलिए मैंने किया क्योंकि लोगों ने सिर्फ मुझे कॉमिक रोल में ही देखा है, तो मुझे लगा कि कुछ ऐसी चीज़ करनी चाहिए जो अपने लिए भी चैलेंजिंग रहे और लोगों को भी एक नया नज़रिया दिखे मुझे देखने का, तो इसीलिए मैंने ये कैरेक्टर किया और बड़ा मज़ा आया, बहुत ही मज़ा आया। ओके, कॉमेडी करते हुए देख लिया हमने आपको, इस बार जो सस्पेंस कैरेक्टर है वो करते हो, अब ऐसा क्या है जो और आप करना चाहते हैं? मैं इस तरीके के रोल पे लेकर मैं अभी थोड़े दिन जो है ना विलेन के रोल करना चाहता हूँ क्योंकि मैं जब भी कास्टिंग डायरेक्टर्स या जब भी मतलब मेरे पास स्क्रिप्ट्स आती हैं सब बोलते हैं हम आपको विलेन के तौर पे देख नहीं सकते, आपकी आंखें इतनी प्यारी हैं, आपका चेहरा इतना प्यारा है, आपकी आवाज़ इतनी प्यारी है, इनोसेंट हस्बैंड, इनोसेंट लड़का, ये सारी चीज़ें ही जो है ना मेरे पास आती हैं, पर मैं लोगों को कहता हूँ नहीं मैं बहुत बुरा हूँ, मैं अंदर से बहुत बुरा हूँ, आप जो है ना इसको बिल्कुल अंडर एस्टिमेट मत कीजिए। तो एनीवे जोक्स अपार्ट, बट जैसा एक्टर को जैसा भी रोल मिले उसको निभाना आना चाहिए कहीं ना कहीं, और वही वो लोगों को अगर पसंद आए तो सोने पे सुहागा। ओके, क्या कहना चाहेंगे लास्टली आपके फैंस? मैं ये कहना चाहूँगा कि कौशिकी देखिए और ज़िंदगी बहुत आसान है, ज़िंदगी बहुत मज़ेदार है, लेकिन बाहर की ज़िंदगी जो है वो बहुत कठिन है, उस कठिन परिश्रम को झेलने के लिए जो है ना एक अपना डार्क साइड जो है ना अलाइव रखिए। थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू।